गुड़िया रोती रोती सी घर के अंदर आई। जब रोने का कारण पूछा तब उसने बात बताई। गत्ते का जो बना घोंसला कल तक तो लटका था, आज सुबह जब मैंने देखा नीचे वो पटका था। चूजे नहीं थे उसके अंदर, चिड़िया गुमसुम थी, नहीं बोलती ची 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 वो, उसकी आंखें नम थी। पापा कहाँ गए वो चिड़िया के सब बच्चे, कितने भोले कितने प्यारे मन के कितने सच्चे। तभी धम्म से कूदा मोटा एक भारी सा बिल्ला, चिड़िया चीखी फिर चिचियाई, बैठा रहा निठल्ला। मार झपट कर इस बिल्ले ने उसके चूजे खाए, देख बेचारी माँ की हालत आंखों आंसू आए। गुड़िया सुबक सुबक कर रोती, उसको क्या समझाऊं, कैसे उस बिल्ले को पकड़ूं, फांसी उसे लगाऊं। बहुत दुखी है मन मेरा, मेरी गुड़िया रोए, उस चिड़िया के दुख का सोचो जिसने बच्चे खोए।